नमस्कार, मैं रविधर, शिष्य पूजनीय श्री पंडित जगन्नाथ शुपुर जी के जन्म दिवस पर आप सबको हार्दिक बधाई देना चाहता हूँ। आज उनके जन्म दिवस पर यह डॉक्यूमेंट्री मैं उनको श्रद्धांजलि के रूप में अर्पित करना चाहता हूँ। मुझे उनसे मिलने का सौभाग्य 1994 में जम्मू में प्राप्त हुआ। मैंने उनसे संगीत के साथ साथ सांसारिक शिक्षा भी प्राप्त की। ये डॉक्यूमेंट्री बनाने का मेरा एक ही मकसद है कि जो लोग इस शख्सियत के बारे में नहीं जानते हैं, वह लोग भी इस महान शख्सियत के बारे में जाने। इस डॉक्यूमेंट्री को बनाने में मुझे सबसे ज्यादा श्री सुरेंद्र राबू जी ने मदद की। उनके सहयोग के बिना मेरे लिए यह कार्य असंभव था। बाकी मैं उन सब लोगों का तहे दिल से शुक्रिया अदा करना चाहूंगा जिन लोगों ने इस डॉक्यूमेंट्री को बनाने में मेरा सहयोग किया। पंडित कृष्ण लंगू जी, ताका जी सफाया जी, सूरज सिंह जी, दरवेश नरगोत्रा जी और रवि भान जी और अन्य साथी जिन लोगों ने मेरे इस कार्य में मेरी दिल से सहयोग दिया। बाकी इस डॉक्यूमेंट्री को आप लोग देखिए, आप उन अनछुए पहलुओं को जानेंगे जो आपने आज तक पंडित मेरे गुरु के बारे में नहीं जाना है। नमस्कार। गुरुर ब्रह्मा, गुरुर विष्णु, गुरुर देवो महेश्वरा, गुरुर साक्षात परम ब्रह्मा, तस्मै श्री गुरुवे नमः। डिफिकल्ट इज डिटैचमेंट फ्रॉम द ऑब्जेक्ट्स ऑफ सेंसेस, डिफिकल्ट इट इज टू रियलाइज द रियल, डिफिकल्ट It is to ascend oneself into the state of the Supreme. Without the compassionate blessings of a true Guru, on the auspicious occasion of the birth centenary celebrations of my revered Guru, Pandit Sri Jagannath Shiv Puri, I would like to pay my humble tribute to him through this short documentary on his very simple yet a meaningful life. गुरु जी
was a man of few words, yet a very charismatic personality. He was one of the greatest musicians born in this era, being the pioneer to spread classical music in the state by coaxing the state government of that time to introduce the subject of music right from the schools and colleges. The credit of popularizing classical music in the state of J&K goes to him. He passed on his legacy of music to his disciples, some renowned names being Pandit Shambhunath Shivpuri ji, Pandit Prithvinath Raina ji, Sri Dwarikanath ji, Pandit Makhanlal Khar, Ustad Ghulam Muhammad, Sri Ali Muhammad Bamru, in such a way that they were in turn able to spread the fragrance of his music far and wide. Guruji was a very pure soul. He was the owner of a complete voice, a great vocalist that he was, with the knowledge of almost all musical instruments at that time, that he could have made hoards of money if he really wanted to. But he never commercialized music. For him, music was a way of serving humanity. He was an exemplary with his humble and down-to-earth nature. For his disciples, he was no less than a saint, an enlightened soul. Pandit Jagannath Shivpuri ji was born today on the 7th Navratra in October 1919 in Shishyar Habbakadal, Srinagar. His earliest education in music began under his uncle Pandit Aftab Ram. As a child, Guruji would sit quietly for hours together near his uncle and get engrossed in the melodious bhajans sung by the latter. His first music guru was Pandit Bishambarnath Mattu, popularly known as Hari Vilas, who was in turn a disciple of Sri Vishnu Digambar Paluskar from Maharashtra. This was a glimpse of the house in Shishyar where Guruji was born. I feel blessed today to have visited this lane where Guruji spent his childhood. It is no less than a pilgrimage for me. As I cross this lane and walk into the remains of his once home, Guruji's voice echoes in my mind as if I will find him sitting somewhere inside with his ever welcoming smile that he would always carry. Namaskar, Master.
पंडित जगन्नाथ शिव। यम आज जन्म दिन जायद यम पद हब कदर सेकंड ये वन श्रीनगर मे शिशिया पद तम नफर यमो सानी नो चीज तुम्हु शत शत दंडवत प्रणाम कर आज वनान कि तम नफर इम दुम जवाब कमो सत पे पाटन दम वक्त शास्त्री संगीत नीव त्रोतान शास्त्री संगीत खबर शास्त्री संगीत क्या गो क्या गेवन उस चलान मगर यह शास्त्री संगीत क्लासिकल कह फाउंडर गोडु मसीहा ये वन तम नफर प्रशंसा करें गए सीरियस सोलर कार इमो बन शिर बन तिंद नाव नाव ती तमो शिर बन ये कूतिया वन तेल सुबह तय इथे रोज इमो तम संगीत बड़े सिंगर तमो बच्ची बन इमो सो कमो रागन तस्तार दुम रागन नव राग बन मगर तम वो ड्राम से अमस मूल यूत एक्सपोजर यूत कह यूत अजि कर मगर तोतो तम करो बन शिर बन तम शिर तुम खेन नफर यम तम हसा कर गुल अहमद फर्स्ट सितारे रेडियो स्टेशन ये बनो गोडु सितारे गुल क्लास गिजावर अमी त्रो गिजावरी तम वक्त गो इन शिर बन सब रेडियो स्टेशन मैं जॉय दुम प्रेमनाथ चतुर् त्रम फर्स्ट तबल ये तबल वादक सर्वानंद लंगू ये क्लासिकल मज रबाब जान वो क्लासिकल बाकी वह बड़ बड़ी असल चीज अरे महमूद बबू तम नश हूँ तम कर सॉन्ग एंड ड्रामा जॉय मगर तम ब्रोट तबाब वाय मगर क्लासिकल बेस नमो हूँ तम नश अम सिर बहुत राजकर्मी अम पीतीस कल मैं चलो यह नफर ये वक्त मन अकाल अकिस आर्टिस्टस कलाकार या गेवन वोल या पेंटर अमिस तीस कदर कहने कलाकार ड्रामा कर रास गेवन वोलिस दिन ब्रोट पक अगर पेंटर आमस वन मुर्सुब अगर ब्या नफर आकलपचर तमस वन यह कन गर अत बड़ मगर अत वक्त पे कर् सो इस थक लायक सो गई कि ये मास्टर टीचर इन कूस सैलरी तमि तीस सैलरी मगर तथ सैलरी मेसिफ पन पसिफ ज्यादा पोस लगान संगीत यह फर्स्ट नफर ये क्राल फोर्डस मे प्रेम संगीत निकेतन रो ये स्टूडेंट आए इन फीस वीस कहीं हवान इन दपान तीय हूँ कुर्चि या तेल वे चाय हिना चावान चाय शवित गाया अत मलाकार काकाजी सपाया तम बाकी कह नफर वाले बंगी मे सेट अच्छा अम पत गलायन पलायन गो नमत
अमि द्रावि मगर जमिस मूद नी पा अम बनो लूथरा एकडमी मोड़ पन कटार्ट पत् त्रोशन तुजन मगर गोड़ कटार्ट लूथरा एकडमी तमिक शागिद जमिस मे सूरज सिंह जी इतने लाए नमस्कार गुरु ब्रह्मा गुरु विष्णु गुरु साक्षात महेश्वरा गुरु देव जगत सर्व तस्मै श्री गुरु नमस्कार। मैं काका जी सफाया स्वर्गीय पंडित जगन्नाथ जी शिवपुरी जी के एक शागिर्द बोल रहा हूँ। गुरु जी पंडित जगन्नाथ जी शिवपुरी जी एक महान संगीतकार एक बहुत बड़े म्यूजिकोलॉजिस्ट थे। उन्होंने कश्मीर में शास्त्रीय संगीत का प्रचार करने के लिए बहुत काम किया। वो लगभग कश्मीर के पहले शास्त्रीय संगीतकार थे और जिन्होंने इतना ज़्यादा प्रचार किया कि उनके जितने भी शागिर्द थे पहले पहले उन सब ने विद्यालय कायम किए कश्मीर। गुरुजी ने प्रेम संगीत निकेतन पहला संगीत विद्यालय शुरू किया कश्मीर में, जिसको गांधर महाविद्यालय बॉम्बे के साथ एफिलिएट करा के वहाँ से एमए तक इंस्ट्रूमेंटल और वोकल म्यूजिक में एग्जाम्स होते थे। गुरुजी के संगीत में फीस बहुत कम रहती थी क्योंकि वो इसको बिजनेस में बनाना चाहते थे, वो संगीत से सेवा करना चाहते थे। अगर कोई बच्चा फीस देने के काबिल नहीं होता था तो उनको फ्री में सिखाते थे। उनके जो पहले पहले शागिर्द थे उनमें पंडित शंभुनाथ जी सोपुरी, पंडित पृथ्वीनाथ जी रैना, श्री द्वारिकानाथ जी, पंडित मखनलाल जी खैर, उस्ताद गुलाम मोहम्मद, श्री अली मोहम्मद बम और भी बहुत लोग थे। लगभग इन सभी शिष्यों ने कश्मीर में अपने अपने विद्यालय शुरू किए जिसकी वजह से काफ़ी संगीत का प्रचार हुआ। गुरुजी ने 1953 से पहले कश्मीर की जो सरकार थी शेखुल्ला जिसके चीफ मिनिस्टर थे उनके कहने पर उनकी रिक्वेस्ट पर कश्मीर के सूफियाना म्यूज़िक का भी रिसर्च किया। उस वक्त के जितने बड़े बड़े कलाकार थे उस्ताद थे उनके साथ बैठकर, और ये सब उन्होंने तब मान लिया जब उन्होंने एक कंडीशन रखी जिसको अप्रूव किया था स्टेट गवर्नमेंट ने, कि गुरुजी ने बोला था कि मैं ये काम तब करूँगा जब आप यहाँ के स्कूल्स और कॉलेज में संगीत को एक सब्जेक्ट के तौर पर स्टार्ट करेंगे। और स्टेट गवर्नमेंट ने वो मान लिया और वहाँ स्कूलों और कॉलेज में ये एक संगीत शास्त्रीय संगीत म्यूज़िक एक सब्जेक्ट बन गया। तब से आज तक वो चल रहा है। इसका सारा क्रेडिट मासूम को जाता है। इसके अलावा उन्होंने बहुत कुछ काम किया संगीत के बारे में। वो कश्मीर रेडियो कश्मीर के पहले वोकलिस्ट थे। इनके माइग्रेशन से पहले जितने भी वहाँ के संगीत विद्यालय थे वो लगभग 99% उनके शिष्यों की, उनमें मैं भी एक छोटा सा शिष्य था। मैंने 1977 में वहाँ उनके आशीर्वाद से प्रेम संगीत के ऊपर वाले रूम में ही एक इंस्टीट्यूट खोला जिसका नाम था इंस्टीट्यूट ऑफ इंडियन फिल्म म्यूज़िक, जो आज भी चल रहा है। मैं
जो भी कुछ मैंने आज तक जितना काम किया है वो उनके आशीर्वाद से ही किया है। भगवान उनकी आत्मा को शांति दे। At the young age of just 20 years, Guruji started his first music institute by the name of Prem Sangeet Mandir in Kralakot, Srinagar in the year 1939 on the auspicious day of Diwali. And within a short span of time, the institute was thronged by hundreds of students who wanted to be trained in classical music and Kashmiri classical Sufiana music. The institute was affiliated with Gandharva Mahavidyalay Mandal, Mumbai, for the purpose of holding examinations and awarding diplomas and certificates to the students of the Niketan. When Guruji started this institute, he had just one harmonium and a pair of tablas, and soon this place started brimming with musical ragas, raginis, sargams and bols. Since the institute was open to students of all religions, castes and creed, it was later renamed as Prem Sangeet Niketan to respect the sentiments of all those who came here. To see its dilapidated condition today, musical instruments lying in shambles, and old pictures of this place, which can be considered as the cradle of the musical journey of many disciples, my heart aches and my tears roll down my cheeks to see these ruins. At the time of migration, when we pandits moved out of the valley, leaving behind everything, at most our identity, which I believe is still lost, Guruji thronged back within a year in Jammu in 1991 with the reopening of Prem Sangeet Niketan in a small room in Pir Mitha, Jammu. He was a person of some different metal, a spirit that knew no looking back. From Pir Mitha, he shifted the institute temporarily to Rihari Colony, Jammu for some time, and later relocated to Luthra Academy, Kachi Chavni, Jammu, where the institute had at least two rooms. Finally, Prem Sangeet Niketan flourished once again in the space offered by Arya Girls High School, Kachi Chavni, where Guruji served the society through his music till his last breath. I am proud to say that Guruji's legacy has been continued by his obedient disciples, who gave the institute its own building in Green Park area of Guru Kiran, located on Bantala Barnai Road in Jammu. Namaskar, main Sohail Singh. Main ye kehna chahta hu ki aaj mujhe jo mauka diya hai Ravi ne bolne ka, apne wo Guru ji ke bare mein kuch bana rahe hain, wo bhi unke bade priy shishya hain aur मैं भी उनका एक बच्चा रहा हूँ छोटा, तो मैं ये कहना चाहता हूँ कि वो पूज्य गुरुजी इतने महान, वो संगीतकार, सिंगर, गायक, उनको अगर वाद्यकार कहा जाए, वाद्यकार का मतलब वो होता है, वाद्यकार वो होता है जो सब कुछ जानता है, जो राग अपने राग भी बनाता है, अपने उन्होंने अपने राग भी बनाए हैं और उन्होंने राग लिखे भी हैं, रागों की बंदिशें लिखी हैं। वो बहुत बड़े गायक थे, हमारी इतनी औकात नहीं है कि उनके बारे में कुछ बोलें। मुझे उनके पास, मैं 7 साल उनके पास गया, मैं अपने उन गुरु जी के पास, वो मेरे से, वो वैसे अपने हर शिष्य से बहुत मोहब्बत करते थे, लेकिन मेरे साथ उनका प्रेम कुछ खास था। वो मैं क्या क्या बातें बताऊँ, वो इतने बड़े उस्ताद हैं कि मैं मतलब वो जब भी कोई मतलब कोई भी चीज़ खाते थे, बनाते थे इंस्टीट्यूट में, तो वो मुझे ज़रूर देते थे, मुझे खुद अपने हाथों से उन्होंने चाय दी है। मेरे लिए इससे बढ़कर बात और कोई नहीं हो सकती। मैं उनके बारे में क्या कहूँ, वो मैं फिर से कहना चाहता हूँ, वो संत थे। वो चाहते तो वो अरबों रुपये कमा सकते थे, लेकिन नहीं, वो इतने खुददार थे कि किसी के पास वो जाते नहीं थे।
किसी के पास, वो चाहते तो वो बहुत बड़े आदमी बन सकते थे, बहुत बड़े अरबों रुपया उनके पास हो सकता, लेकिन उनकी उनकी खुददारी जो थी वो उनको उनके अंदर इतनी थी कि वो कभी किसी के पास नहीं जाते थे, नहीं गए, अपने ही कुटिया में रहे और लोगों को फ्री संगीत सिखाते रहे। गुरुजी जनाब शिवपुरी साहब के बारे में इतना कहना चाहता हूँ कि जैसे हिंदुस्तान में बहुत गुणी लोग हैं, बहुत कमाल के लोग हैं, बहुत बड़े बड़े उस्ताद हैं, लेकिन उनके बारे में हमने सुना है कि हिंदुस्तान में मतलब गाने वाले बहुत हैं, मैं ये कहना चाहता हूँ। तो लयकार जो होते हैं, लयकारी जो जानते हैं, लयकारी को समझते हैं, वो चंद हैं। उनमें से मुझे लगता है कि मेरे गुरुजी जनाब शिवपुरी साहब, उनको भी अगर उन महान उस्तादों के साथ रखा जाए या उनकी तुलना की जाए तो वो कम नहीं है। मैंने उनके साथ, उनके पास कोई स्टूडेंट आते थे बड़े अच्छे अच्छे गाने वाले, तो वो मुझे अपने साथ बाजा बजाने के लिए रखते थे, तो मैंने देखा है कि वो मतलब इतने महान गायक थे, इतने महान लयकार थे, जो हमने सुना था वो उनके अंदर पाया था। मैंने देखा था कि वो हर मात्रा से हाई लगा के एकदम सम पे आना, ये उनमें बहुत बड़ी कला थी, ये बहुत बड़ी कला थी उनमें। ये आज वो हमारे बीच चाहे नहीं है, लेकिन मैं ये बात कबूलने में मुझे कोई डर नहीं है, और मैं ये कहना चाहता हूँ कि जो लयकारी मैंने उनमें देखी है वो मैंने यहाँ लोगों यहाँ भी बहुत बड़े बड़े और भी उस्ताद हैं, लेकिन जो लयकारी का काम करते हुए मैंने जनाब शिवपुरी साहब को देखा वो मैंने किसी को नहीं देखा, ये मैं कहना चाहता हूँ। और एक बात उनके बारे में और कहना चाहता हूँ कि उनकी वॉइस कंप्लीट वॉइस थी, कंप्लीट वॉइस के मालिक थे वो, जितना ही नीचे गाते थे उतना ही वो ऊपर गाते थे, मतलब सातों सुर कंप्लीट थे उनकी वॉइस के। लेकिन वो एक बात और कहा करते थे, वो कहते थे सोरे सिंह मैंने 55 में गाना छोड़ दिया था। मैंने कहा गुरु जी अगर आपने गाना छोड़ दिया तो ये हाल है, और अगर आप गाना कंटिन्यूटी आपका रियाज होता तो क्या बात होती। उन्होंने कहा सूर्य सिंह जी मैंने ये छोड़ दिया, जब मेरी मिसेज की डेथ हुई उसके बाद मैंने गाना छोड़ दिया। उनके बारे में क्या कहूँ, दोबारा कहना चाहता हूँ कि अल्फाज नहीं हैं, अल्फाज नहीं हैं हमारे पास उनकी महिमा के बखान। महिमा वाला शब्द है वो ईश्वर के लिए प्रयोग किया जाता है, लेकिन हमारे लिए वो ईश्वर है, मेरे लिए वो ईश्वर से कहीं कम नहीं है। जब मेरी नौकरी लगनी थी तो मैंने कहा गुरु जी मेरी नौकरी लग जाएगी, उन्होंने कहा जाइए महाराज आपकी नौकरी लग गई, और नौकरी लग गई। मैं क्या कहूँ वो, और एक बात और, वैसे कहना नहीं चाहिए लेकिन मन करता है अब बातें करने का। दो आदमी थे, जब पहली बार वो बीमार हो गए तो उनको खून देने की बारी आई, तो हम अड़ गए, अपने सारे शिष्य उनको खून देना चाहते थे, लेकिन मैं और एक मुख्तार थे, हमने उनको खून भी दिया। और उसके बाद वो खून देने के बाद वो मेरे ख्याल में 7-8 महीने वो जिंदा रहे, क्या पता फिर हमारा मतलब हमने अपनी तरफ से पूरा उनकी जो हम कर सकते थे, वो पहले तो किसी से लेते ही कुछ नहीं थे, वो मैंने पहले कहा वो संत थे, ऐसे संत बड़े कम दुनिया में आते हैं। और मैं कहना चाहता हूँ उनके लिए, शेर कहना चाहता हूँ कि यूं तो दुनिया में सभी आते हैं मरने के लिए, मौत उसकी है करे जिसका जमाना अफसोस। थैंक यू वेरी मच। 23 अक्टूबर 2020 को मेरे पूज्य पिताश्री स्वर्गीय पंडित जगन्नाथ शिवपुरी जी का जन्म दिवस है। इस अवसर पर मैं उनका सपुत्र भूषणलाल शिवपुरी उन्हें भावपूर्वक श्रद्धांजलि अर्पित करता हूँ। शिवपुरी जी एक महान संगीतकार थे, संगीत उनकी रग रग में रचा बसा था। उन्होंने इस कला के उत्थान के लिए अपना समस्त जीवन अर्पण किया। शिवपुरी जी प्रेम संगीत निकेतन के संस्थापक थे, उन्हें मास्टर जी और गुरु जी के नाम से भी जाना जाता था। मैं उनके शिष्यों का
आभारी हूँ जिन्होंने श्रद्धांजलि के इस कार्यक्रम को आयोजित किया और उम्मीद करता हूँ कि वो आगे भी ऐसे कार्यक्रम आयोजित करेंगे ताकि मास्टर जी का नाम चिरकाल तक जीवंत रहे। मेरा शत शत नमन, ईश्वर उनकी आत्मा को शांति प्रदान करे। धन्यवाद। हेलो एवरीवन, सो धर्मेश नरगोत्रा, डिसाइपल ऑफ पंडित जयंत शिवपुरी। आज मेरे लिए बेहद ही खुशी का वायस है कि द डिसाइपल ऑफ पंडित जयंत शिवपुरी के पेज पे हूं। आने का बस एक ही मकसद है कि आज हमारे गुरु जी का जन्मदिन है जिसे हम सेलिब्रेट कर रहे हैं और करना भी चाहिए। दोस्तों उनके बारे में कुछ कहना सूरज को चिराग दिखाने वाली बात है। वह एक महान शख्सियत के मालिक थे, सच्चे इंसान, बेलाग, सबसे हमदर्दी रखने वाले तथा संगीत के मारतंड थे। दोस्तों उनके पास जो भी आया बहुत कुछ सीख के गया। बहुत सारे नाम, बहुत बड़े बड़े नाम जिनको जिनसे मैं वाकिफ हूं, उन्होंने अपना फन का मुजाहरा करके देश और दुनिया में नाम कमाया। दोस्तों अपने बारे में मैं यही कहूंगा कि मैं जो भी हूं इसमें उनका बहुत बड़ा हाथ है तथा वह आज हमेशा मेरे साथ रहते हैं, ये मेरी ऐसी फीलिंग्स हैं। मेरी मुलाकात उनसे सन 1989-90 में हुई, यहाँ जम्मू में ही। उनके साथ बहुत देर तक संगीत सीखा तथा उनकी आखिरी सांस तक उनके साथ रहने का मौका मिला। मैं आज अपने इस पेज से सबको, जूनियर और सीनियर्स को कॉन्ग्रेट्स करता हूं कि आप इस दिन को बेहद खूबसूरती से मनाएं। और एक बात जरूर कहूंगा कि रविदर्श जो हमारे छोटे भाई हैं उनका तह दिल से शुक्रिया अदा करता हूं कि उन्होंने इस पेज के माध्यम से हम सबको जोड़ा है, जिसे मैं बेहद सराहनीय मानता हूं। बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया। आज मैं जिन महान शख्सियत के बारे में बात करने जा रही हूँ वो और कोई नहीं बल्कि लेट पंडित जगन्नाथ शिवपुरी जी हैं। बहुत बड़े म्यूजिकोलॉजिस्ट और पहले J&K के म्यूजिकोलॉजिस्ट मुझे कहना चाहिए, क्योंकि पहला जो इंस्टीट्यूट था म्यूजिक का वो कश्मीर से ही शुरू हुआ, बानो मोहल्ला में था। प्रेम संगीत निकेतन तब उसको बोलते नहीं थे, तब उसको बोलते थे प्रेम संगीत मंदिर। तो उसके बाद कुछ अरसे के बाद फिर वो शिफ्ट हुआ करालखुर्द में, तो वहाँ पे जो कि तीसरी चौथी मंजिल पे गुरुजी सिखाते थे। एक महान शख्सियत जिनको कभी भुलाया नहीं जा सकता, जगन्नाथ शिवपुरी जी एक सेल्फलेस इंसान थे, ह्यूमैनिटी उनमें भरी पड़ी थी, पैसों का उनको लालच नहीं था, जो कुछ करते थे बस लोगों को सिखाने में वो मस्त थे। चाहे उनके अपने पॉकेट से पैसा क्यों नहीं जाता, वो भी उठाने को तैयार थे, जिसकी जो मर्जी होती वो देता, लेकिन वो अपनी जो शिक्षा है संगीत की वो लगातार बेलोस देते रहे हर किसी को। और ये कहना भी उचित होगा कि शंभुनाथ सोपुरी जी जो कि विमेन कॉलेज में म्यूजिक प्रोफेसर थे, उनके पास मैंने भी शिक्षा ग्रहण की है जब मैं ग्रेजुएशन करती थी, तो वो भी उन्हीं से सीखे हुए थे, जगन्नाथ शिवपुरी जी से। उन्हीं के पास जाते थे करालखुर्द में और वहीं से उन्होंने अपनी जो शिक्षा संगीत की है वो हासिल की। और उसके बाद बहुत सारे लोग उनके साथ एसोसिएटेड थे जो हमें यहाँ आकर यहाँ जम्मू में मिले और उन्होंने बोला कि हमने अगर सीखा है तो जगन्नाथ शिवपुरी जी से ही सीखा है। देयर आर सो मेनी वंडरफुल मेमोरीज
that I treasure of the days I have spent with my Guruji, about which I can go on and on and on for days together. However, there are two anecdotes that I can't resist to mention here. The first being my first meeting with Masterji, as he was popularly addressed by all. When I met him for the first time, Guruji looked at me and said, "Son, you look like a very promising boy, full of zeal to learn. But you have come to me a little too late, when I have very less to offer." I told him that I considered myself lucky to have even met him, and I would happily accept whatever I get to learn at his lotus feet. And till my last breath, I will be indebted to him for whatever I have learned from him, not only in the field of music, but also the invaluable life lessons of humility, innovation, and selfless service he has taught me. Another incident which stands out in my memory is when I accompanied him to a Peer Sahab in Narwal, Jammu. This Peer Sahab was the disciple of the famous Sultan Sahab, who was a very popular saintly person. Guruji was not keeping well those days, so I asked him if he would like to visit Peer Sahab. He agreed at once and said, since he had heard about Sultan Sahab a lot, he wanted to meet his disciple as well. Once he reached Peer Sahab's house and Peer Sahab saw him climbing the staircase, he at once came to me and said that why did I get Guruji there, as he held Guruji in very high esteem. His words still echo in my mind. He said, "Why did you do this to me? Don't you realize that you have brought this saint at my doorstep?" He told me that had I summoned him to come and meet Guruji instead, he would have come at once. Though I was aware of Guruji's greatness, that day I felt really lucky and proud to have been associated so closely with a guru of that stature. मन लागो मेरो यार फकीर में, मन लागो मेरो यार फकीर में, जो सुख देखा हरि के भजन में, जो सुख देखा राम भजन में, सो सुख नाहि अमीरी में, मन लागो मेरो यार फकीर में, मन लागो मेरो यार फकीर, भला बुरा तू सबकी सुन ले, कर गुजरान घरीदी में, कर गुजरान घरी में, मन लागो मेरो यार फकीर, मन लागो मेरो, हेम नगर में रहनी हमारी, भली भनी आय सबूरी में, हाथ में कुंडी बगल में सोता, चारों दिशा जगीरी में, मन लागो मेरो यार फकीर, मैं मन लागो मेरो यार फकीर। परम आदरणीय गुरु श्री जगन्नाथ शिवपुरी जी को उनकी पुण्यतिथि पर सत्सत नमन। जय गुरुदेव।
गुरु महाराज आपके चरणों में शत शत नमन। ये मेरा सौभाग्य है कि मैं पंडित जगन्नाथ शिवपुरी जी का शागिर्द बन सका। मैंने कोशिश की मैं उनसे ज्यादा से ज्यादा शास्त्रीय संगीत सीख पाऊं। कहां तक सफल हुआ हूं ये आप सभी लोग जानते हैं। पंडित जगन्नाथ शिवपुरी जी का योगदान, हम सारे उनके शागिर्द, और ये शास्त्रीय संगीत के जितने भी गायक हैं या शास्त्रीय संगीत सीख रहे हैं, और हमारी आने वाली जनरेशन कभी नहीं भूल सकती है। उन्होंने 900 से ज्यादा रागों में शब्द रचना और स्वर रचना की है, जो एक अद्भुत कार्य है। पंडित जी सीधे सादे स्वभाव में रहते थे। उन्होंने संगीत को ही सबसे ऊंचा माना। मैं कामना करता हूं गुरु महाराज से और अपने भगवान से कि हमेशा मुझ पे आशीर्वाद बनाए रखें, ताकि मैं जिंदगी में और थोड़ा आगे बढ़ पाऊं। जय गुरु। नमस्कार, मैं जय जयवंती शिवपुरी, सुपुत्री श्री जगन्नाथ शिवपुरी, उनके जन्म दिवस पर उनको हार्दिक श्रद्धांजलि दे रही हूँ, जो कि 23 अक्टूबर सप्तमी 2020 को है। शिवपुरी जी पहले संगीतकार थे जेंट के, जिन्होंने संगीत को, शास्त्रीय संगीत को उत्सुकता दी और सुप्रद किया सारे जेंट के में। उनके उनके शिष्यों को उन्होंने इतना बनाया कि उन्होंने सोचा कि मेरे शिष्य आगे चलकर इस शास्त्रीय संगीत को बढ़ावा दे देंगे। तो आज भी मैं बहुत ही आभारी हूँ श्री रविदास जी की, जिन्होंने आज उनको फिर से उनमें जागृति आ गई, उन्होंने शिवपुरी जी के इस दिन को मनाने का प्रयत्न किया, और वो आगे भी, मुझे आशा है आगे भी ऐसा ही प्रयत्न करते रहेंगे। शिवपुरी जी ने बहुत सी हजारों राग रागनियों की रचना की है, जो कि आज भी हमारे शिष्यों के, उनके शिष्यों के पास है, जिनका वो इस वक्त भी लोगों तक पहुंचा रहे, अपने स्टूडेंट्स को शिक्षा दे रहे हैं। इसमें कोई दो राह नहीं है कि शिवपुरी जी को अपने शिष्य मास्टर जी और गुरु जी के नाम से भी पुकारते थे। मैं हार्दिक तौर से उनका अभिनंदन करती हूँ, उनका शुक्रिया अदा करती हूँ कि आज भी वो इस शिवपुरी जी के नाम को जिंदा रख रही और आगे भी रखेंगी। नमस्कार, पंडित जगन्नाथ शिवपुरी जी से मेरा परिचय श्री दशकर साहब ने शायद 82 में करवाया था। उनके विद्यालय में अक्सर उसके बाद जाना आना होता था, और उनके विद्यालय में हमें लगता था जैसे घर का बिल्कुल माहौल बना हुआ है, एकदम से बच्चे आ रहे हैं और जैसे घर में अपनी बातचीत हो रही है, और उनके सिखलाए हुए बच्चों के, अभी आप देखिए उनके परफॉर्मेंस देखिए, उनका काम देखिए, तो एकदम से पता लग जाता है कि उनके उस्ताद कैसे थे। मैं तो ये कहूँगा कि वो तो एक पारस थे, जिनके संपर्क में जो भी आया वो कुंदन बन के निकला। उनकी, उनके द्वारा रचित कुछ बंदिशें दशाकर साहब अपने विद्यालय में अपने शिष्यों को सिखाया करते थे, और उनका सारा जीवन ही मुझे लगता है संगीत को ही समर्पित रहा। और उनको कुछ ऐसे परिचय की जरूरत नहीं है, मुझे लगता है जो भी संगीत से जुड़े हुए लोग हैं उनके बारे में एकदम कहीं ना कहीं किसी से उनके बारे में जरूर सुना हुआ है। और ऐसे समर्पित, संगीत को समर्पित विभूति को हमारा कोटि कोटि नमन। आज हम कश्मीर के एक लेजेंडरी म्यूजिशियन को खराज अकीदत पेश कर रहे हैं।
इन्हें हम मास्टर जी के नाम से याद करते थे, पंडित जगन्नाथ शिवपुरी जी, जिन्होंने इंडियन क्लासिकल म्यूजिक को कश्मीर में प्रमोट किया और लोगों तक पहुंचाया। मास्टर जी की डेफ्थ जो थी, उनकी नॉलेज म्यूजिक में, इंडियन क्लासिकल म्यूजिक जो ख्याल गायकी है उसमें काफी डेफ्थ उनकी थी। उनको राग रागनियों का ज्ञान था और सरल तरीके से वो अपने स्टूडेंट्स को समझाते थे। वो चाहते थे कि कश्मीर में इंडियन क्लासिकल म्यूजिक के आर्टिस्ट बने। मास्टर जी की डिटर्मिनेशन और करेज का कोई जवाब नहीं था। अपने यूथ टाइम में उन्होंने म्यूजिक को प्रमोट किया J&K में, कश्मीर में, जबकि म्यूजिशियंस के उस वक्त इतनी इज्जत नहीं करते थे लोग। और एट द एज ऑफ 70 आई थिंक कि जब मैं उनके संपर्क में था, मैं उनसे सीखता था उस वक्त, तो ही सफर्ड ए फ्रैक्चर हिप और उसके बाद उनको ऑपरेट किया गया बरजला हॉस्पिटल में। और उसके बाद 4-5 महीने बेड पे लेटने के बाद भी वो उठे और करालखंड म्यूजिशियन में, करालखंड में जो हमारा इंस्टीट्यूशन था, 3rd मंजिल पे चढ़ते थे, छड़ी के सहारे 3rd मंजिल पे चढ़ते थे। और उसके बाद फिर इमीडिएटली माइग्रेशन हो गई। माइग्रेशन होने के बाद भी उन्होंने जम्मू में कोई रिटायरमेंट नहीं ली, वो लगे रहे और अपने अंत समय तक वो म्यूजिक की खदमत करते रहे। जब मैं करालखंड में जो प्रेम संगीत निकेतन था, वहां जब हम उनके कमरे में जाते थे और खिड़की खोलते थे, तो सामने शंकराचार्य मंदिर जो पहाड़ी पे है उस पर डायरेक्ट नजर पड़ती थी। और सबसे पहले उन्होंने मुझे राग मालकू सिखाया, जिसके विलंबित के बोल थे पगला गणते। मैं कभी मास्टर जी के पैरों की तरफ देखता था और कभी शंकराचार्य मंदिर की तरफ देखता था। वो बहुत ही आनंद मुझे होता था उस वक्त वो गाना। मैं कुछ पल आपको वो लंबित ख्याल सुनाता
नमस्कार, मेरा नाम मीनाक्षी शिवपुरी है। मैं स्वर्गीय पंडित श्री जगन्नाथ शिवपुरी जी की ग्रैंड डॉटर हूँ। इस साल 23 अक्टूबर को आपके गुरुजी और मेरे पूज्य दादाजी का जन्मदिन है। उनके जन्मदिन के इस अवसर पर मैं उनको भावपूर्वक श्रद्धांजलि देती हूँ। उन्होंने अपना सारा जीवन शास्त्रीय संगीत को ही समर्पित किया था। वो एक उच्च कोटि के संगीतकार थे। उन्होंने शास्त्रीय संगीत को उच्च स्तर पर ले जाने के लिए अपना सारा जीवन व्यतीत किया। वो एक बहुत ही ग्रैंड पर्सनैलिटी थे। वो बहुत ही स्ट्रॉन्ग, कन्विंसिंग, सेल्फ मेड, सेल्फ मोटिवेटेड पर्सन थे। म्यूजिक उनका प्रोफेशन था, बट मैं ये बोलूँगी कि प्रोफेशन से ज़्यादा वो उनका पैशन था। उन्होंने कभी भी म्यूज़िक को अपना बिजनेस नहीं बनाया और ना ही उससे कोई फेम हासिल करनी चाहिए। वो हमेशा कहते थे कि संगीत आत्मा का परमात्मा के साथ कनेक्शन होता है, तो संगीत उनके लिए पूजा के ही समान था। और इसी पूजा से शिक्षा के रूप में उन्होंने अपने शिष्यों को और स्टूडेंट्स को शिक्षित किया, और वही शिक्षा
आप सब जो उनके स्टूडेंट्स हैं, जो उनके शिष्य हैं, वही शिक्षा आप इस जनरेशन को और आगे जनरेशन को उसी शिक्षा से शिक्षित कर रहे हैं, और ये गर्व की बात है। उनकी दी हुई इस शिक्षा के रूप में वो हमारे बीच उपस्थित हैं और हमेशा उपस्थित रहेंगे। मैं आप सबका तहे दिल से आभार प्रकट करती हूँ, थैंकफुल हूँ, ग्रेटफुल हूँ कि आपने उनके जन्मदिन के इस अवसर पर, जो कि जन्मदिन के हमेशा दिल के करीब रहा है, उस पर उनको सम्मान दिया, उनको श्रद्धांजलि दी। मैं उनको कोटि कोटि नमन करती हूँ और यही विश्वास रखती हूँ कि वो जहाँ पर भी हैं, सुख में हैं, शांति में हैं, सुकून में हैं, और संगीत के रूप में माँ सरस्वती के साथ जुड़े हुए हैं। नमस्कार महाराज, मैं महाराज श्री पंडित जगन्नाथ शिवपुरी जी, ये महाराज मेन परम गुरु जी, महाराज काकाजी सफायस में शिष्य हूँ, मगर परम गुरु महाराज मेन श्री पंडित नारायण जगन्नाथ शिवपुरी जी, मैं महाराज भूजमुख की महर्षि महायोगी जी, जो ट्रांसलेटर मेडिटेशन हूँ सुप्रीम ओस सो एक लटे आमुत कशीर मज मगर कशीर मज महाराज यु आमुत महाराज गई ढलस मज गल महाराज त्रे हाउस बोट मन सेंटरस मे अख हाउस बोट महाराज त्रो यमो विदाउ रजा वजा वगे त्रो यल पंडित श्यावर जगन्नाथ जी शिवपुरी जी महाराज तम महाराज बजा सितार मे महाराज अमस कहोती सीस महर्षि महायोगी जी सत्य महाराज तम बजा सितार बजा यु महाराज सितार वितार मकल बजित कर सोरे तो अमस महाराज पो डोटी दस आशीर्वाद दा क्या आशीर्वाद दिन यह मे ब्रोट वोतमुत तौर तमस भगवान स जो इसने यहाँ बजाया वो क्या उस चीज से कम है क्या? बहुत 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 बस इतना ही उसने कहा कि इसके लिए आशीर्वाद क्या मैं दे दूं, मेरे पास तो आशीर्वाद है ही। तो ब्याह महाराज ब्याह सी जिमनी मे महाराज पन्न बच महाराज मैंडोलिन बजा मे महाराज उन सू इंस्टीट्यूट जगन्नाथ शिवपुरी जी निशन बाई महाराज से डॉट जवरी वो महाराज सू महाराज तमाम सितार बजा कहीं महाराज उस विदिन फाइव सेकेंड फाइव मिनट्स महाराज सू महाराज गो फेंट बो महाराज बामब्रोस शिवपुरी जी महाराज वो दोपहर हे क्या दिल क्या दलील मे पे महाराज दलील गई तुम दुख सा फोन ओन मे महाराज फोन अमे महाराज चुप फोन दुप त्रा सा गो गि अद सा गए पे बाकी रियाज प्रैक्टिस कर महाराज ये महाराज अमस मेडल तुक महाराज अमस नवोज अमस नवाज नवोज तमें वक्त तो महाराज उस आर्केस्ट्रा तथा बिह बजा तमिस आर्केस्ट्रा मे वो महाराज शत शत प्रणाम पंडित जगन्नाथ शिवपुरी जी नमस्कार। पंडित जगन्नाथ शिवपुरी जी स्ट्रांगली बिलीव्ड इन द प्रिंसिपल ऑफ प्रोपगेशन ऑफ म्यूजिक टू द डिजर्विंग कटिंग अक्रॉस बैरियर्स ऑफ कास्ट क्रीड और मनी। He has imparted the knowledge of music to so many worthy students, even without accepting a penny. Thank you, Guruji, for pushing us to be better and for not being afraid of standing by the truth. Thank you for putting your heart into your work and teaching us the same. Thank you for reminding us of our worth. Thank you for always making us laugh, and thank you for giving us an example of living with integrity, being able to step out in faith, and for walking alongside me and my disciple brethren as we navigate this crazy life of performance. There will be no darkness in my life, for I believe there is a ray of light of your blessings and teachings.